ऐसे फैक्ट जिसे सुनते ही आपकी दिमाग की नसें फट जाएंगी। फैक्ट नंबर 1, क्या आपको पता है छींक को रोकना जानलेवा हो सकता है, इससे आपकी दिमाग की नसें फट सकती हैं। फैक्ट नंबर 2, मनुष्य की आंखें 576 मेगापिक्सल की होती हैं। फैक्ट नंबर 3, आकाश नीला इसलिए दिखाई देता है क्योंकि नीली रोशनी सबसे ज्यादा फैलती है। फैक्ट नंबर 4, शरीर की सबसे छोटी हड्डी कान में होती है जिसका नाम स्टेपिस होता है। फैक्ट नंबर 5, सुबह सुबह जल्दी उठने से लोग सबसे ज्यादा सफल और स्वस्थ पाए गए हैं। ऐसे ही फैक्ट फिर से देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना।